एक गांव में एक घमंडी मुर्गा रहता था। हर सुबह वह ऊंचा बांग देता और खुद को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण समझता। मुर्गा बांग देते हुए गांव के बीचों बीच खड़ा था। मुर्गा घमंड से, देखो देखो, मैं सूरज की तरह चमकता हूँ, पूरा गांव मेरे बिना अधूरा है। पास ही एक कुत्ता बैठा था। वह मुस्कुराते हुए मुर्गे की बातें सुन रहा था। कुत्ता चुटकी लेते हुए, तुम ठीक कहते हो, लेकिन तुम्हारी बांग सुनकर तो पूरा गांव जाग जाता है। क्या तुमने कभी सोचा कि बिना तुमसे ज्यादा जो जागते हैं वे कितना काम करते हैं? मुर्गा गुस्से में, तुम क्या समझते हो? तुम तो सिर्फ भौंकते हो। तभी गांव के किसानों ने मुर्गे को देखा और कहा, ये मुर्गा हमें रोज उठाता है, लेकिन आज कुत्ते ने खेतों में बहुत काम किया। मुर्गे को समझ में आया कि बिना मेहनत के किसी भी काम का मतलब नहीं होता। घमंड और मेहनत दोनों का फर्क तभी पता चलता है जब असली मेहनत की पहचान हो जाती है।